गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। मेरे यूट्यूब चैनल रेजिलेंट एस्पिरेंट में आप सभी लोगों का स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से, लगभग एक हफ्तों से मैं अपने चैनल पे ना तो कोई शॉर्ट्स डाल पा रहा हूँ, ना ही कोई वीडियो अपलोड कर पा रहा हूँ। बच्चों ने पूछा था कि जीएस की तो स्ट्रेटेजी बता दी आपने, इंग्लिश की स्ट्रेटेजी कौन बताएगा। तो ये सब चीज़ें यार नहीं कर पाया, क्योंकि मेरी टाइपिंग डेट आ गई है। मेरा DSSB पोस्ट कोड 803/24 में सिलेक्शन हुआ था और सेकंड स्टेज उसकी टाइपिंग है और टाइपिंग पेपर टू स्क्रीन होती है उसमें। तो उसी के लिए मेरी, वैसे तो टाइपिंग 40+ है स्क्रीन टू स्क्रीन, लेकिन पेपर टू स्क्रीन अभी उतनी अच्छी नहीं थी, तो इसलिए मैंने पूरा फोकस उस पर रख दिया है दोस्तों। इस वजह से ना तो मैं कोई अभी सीजीएल के लिए कोई मॉक लगा पा रहा हूँ, ना ही इसमें कोई पढ़ाई मेरी हो पा रही है, क्योंकि मैं सारा फोकस मेरा इस समय मेरे टाइपिंग पे है। और मैं टाइपिंग करता हूँ बालाजी टाइपिंग स्टेनो कॉलेज, ये एक ऐप है। इसमें दिखाता हूँ आपको। जैसे ये देखो, मैं अपनी स्पीड दिखाता हूँ। अभी मैं इतने 6 टेस्ट दिया हूँ आज अभी, और पेपर टू स्क्रीन होता है। ये देखिए, मान लो अगर मैं इसको रिज़ल्ट खोलता हूँ तो ये देखिए क्या नाम है, 35 वर्ड पर मिनट, 95% एक्यूरेसी, इतना चाहिए इस एग्ज़ाम में। मेरी ऑलमोस्ट एवरेज मेरी स्पीड यही है 38-40, पेपर से देख के, पेपर के साथ। जैसे पेपर टू स्क्रीन टाइपिंग होती है इसमें, जैसे देखो इतने सारे टेस्ट अब तक मैं लगा चुका हूँ भाई। जैसे कि एक शीट है, एक शीट में ऑलमोस्ट 5 से 6 टेस्ट हैं एक शीट में। ये हो गया। तो इस तरीके से मैं करीब हर दिन 6 टेस्ट लगाता हूँ। हर दिन मेरा 6 टेस्ट लगाना कंपलसरी है। बालाजी पे तो मैं प्रैक्टिस करता ही करता हूँ, साथ में एक ऑफलाइन मोड में है, जैसे कि विदाउट इंटरनेट, तो सोनी टाइपिंग है। देखिए दिखाता हूँ उसको भी, सोनी टाइपिंग। ये इंग्लिश टेस्ट में गया, मैं इस पर भी प्रैक्टिस करता हूँ। एग्ज़ाम मोड ऑन कर लूँगा यहाँ पे। अब जैसे इसमें 10 मिनट की टाइपिंग होती है, तो ये देखिए आप शुरू कर लो, जैसे कुछ भी ऐसे स्टार्ट हो जाए, टेस्ट स्टार्ट हो गया। तो इस पे भी मैं प्रैक्टिस कर लेता हूँ। बाकी यही था आज के वीडियो में, मैं सोचा कि बता दूँ कि क्यों मेरी वीडियो नहीं आ पा रही है। भाई मैं कंसिस्टेंट हूँ, लेकिन इसमें भी एक क्या LDC की पोस्ट पे अच्छा पद है, अच्छा पोस्ट है अभी जहाँ मैं वर्किंग हूँ एज MTS, तो उससे अच्छा ही पोस्ट है। तो इस वजह से मेरा अभी टारगेट इसी पे है। 27 जुलाई से टाइपिंग स्टार्ट है, 27 जुलाई से 31 जुलाई तक। अब देखो मेरे किस डेट में आता है। 22 तारीख को इसका एडमिट कार्ड रिलीज़ होगा, फिर उसके बाद पता चल जाएगा कि कब है, किस डेट पे मेरा है। बाकी धन्यवाद भाई। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहे। जॉब के साथ मैं सीजीएल की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, साथ में मेरा एग्ज़ाम में भी क्लियर हुआ है, DSSB ग्रेड 4 उसकी टाइपिंग है, और उसके लिए मुझे बेस्ट विशेस दीजिए भाई लोग। धन्यवाद।